एक दिन कैट और पपी रास्ते से जा रहे थे। अचानक उन्हें खेत के पास एक पुराना मिट्टी का घड़ा दिखा। वो उसे उठा के अपने घर ले आए। कैट ने उस घड़े में एक एक सोने का सिक्का डाला। अगले ही पल वो सिक्का हजारों सिक्कों में बदल गया। दोनों खुश। अब उनके पास खजाना था। लेकिन एक रात एक सांप उस घड़े में घुस गया। और फिर तो जैसे सांपों की बारिश होने लगी। पूरे गांव में अफरा तफरी मच गई। कैट और पपी ने समझ लिया, ये घड़ा श्रापित है। उन्होंने मिलकर घड़ा वापस उसी खेत में जाके गाड़ दिया। अगले ही पल सारे सांप गायब। गांव फिर से शांत। लेकिन इतना सब होने के बाद भी तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। शायद अगली बार घड़ा तुम्हारे घर आ जाए।